I hope you are able to see the word file as well. And today we are going to discuss about the historian Jadunath Sarkar. He belonged to the Zamindar family of, Rampur in Rajshahi district in Bengal, that is now in Bangladesh. And his father was having a very excellent library, a very extensive subject, English literature, philosophy, art, history and science. In 1887, he passed matriculation, and after completing his education was in his own district, and then at Kolkata, he won the Ramchandra Roychand Fellowship, and that was considered as a very highly acclaimed honor of Calcutta University. And later on, he became a lecturer of English in Kolkata first. Then, during those days, British, they used to have a provincial services for lecturer, and then he was transferred. Just a minute, I am getting called repeatedly. Hello, hello. Well, so later on, he was transferred to Patna, and then later on, he was also transferred to Cuttack. He became professor of history. See, from English, he shifted to history. He was a lecturer of English, but then he had fascination for history. And he was also vice chancellor of Calcutta University for 2 years, 1926 to 1928. In India, he is considered as a pioneer in history writing on scientific basis. And he was also like, Rajwade, he was also having a lot of influence of Ranke. The trend of writing history on the scientific basis in ancient India, it goes to R.G. Bhandarkar, and the trend of writing history on the scientific basis in the medieval India goes to Jagannath Sarkar. He had a very excellent command over English literature as well as on history, a very sharp intellect and very scientific approach. Nearly for 30 years, he taught either history or English at different places like Kolkata, Patna, Banaras and Cuttack. He was vice chancellor of Kolkata University two times. And then later on, he was offered to become vice chancellor once again, but he refused to do that, stating the reason that, it disturbs my study. And then he dedicated his life to study. Almost 50 years of his life in research and writing. And he also created a group of people who are also equally dedicated to history. That includes Maharaja Kumar Raghubir Singh of Sitamo. At Sitamo in Madhya Pradesh, there is that was a priestly state, and the king of that place was also very interested in history. And under the influence of Jagannath Sarkar, he made a very huge library, collected a lot of manuscript, and they still have that. Many people, they go and do their research there. And he was quite reserved by nature. Jadunath Sarkar, he did not like to talk too much, and very straightforward and quite businesslike in his dealing. He doesn't like wasting time. Like his student, H.R. Gupta, he wrote a lot of things about his teacher, like about Jadunath Sarkar. And here he states that, I was interested in doing research in medieval history, and I went to his home. He was having houses at two places. One is what at Kolkata and one was at Darjeeling. So I went to his place and in Kolkata, I knock on the door, and then he opened the door, and then I asked him, I'm so and so, and I want to discuss certain things about medieval India. And Jadunath Sarkar simply asked him, do you know Persian? When he said no, then he simply closed the door, because he believed that if you are serious about the study of medieval Indian history, you should be aware with the languages in which the most of the sources are written. And most of the sources in the medieval period are written in English language. Jyadatar jo sadhan hai, wo Farsi mein likha hai, sorry. Farsi mein likha hua hai. To Farsi agar aapko nahi aati hai, to aap achche se uske upar research nahi kar sakte hai. And it is only after 2 years, 2 साल के बाद में जब
उन्होंने फारसी सीखी उनके स्टूडेंट ने, तब वो उन्होंने उनको अंदर आने दिया। और वहां पर भी जब दार्जिलिंग में उनकी लाइब्रेरी थी वहां पर भी लोग रिसर्च करने जाते थे, एंड ही यूज्ड टू गिव देम अकोमोडेशन एंड फूड फ्री ऑफ कॉस्ट। ही डिड नॉट चार्ज एनीथिंग फ्रॉम हिज स्टूडेंट, बट ही रियली वॉन्टेड सीरियस स्टूडेंट एंड ही डिड नॉट टॉक टू मच विथ एनीबडी, जस्ट दे हैव टू गिव द लिस्ट ऑफ द बुक एंड द लाइब्रेरियन विल keep the books ready for the next day. They will be given one table and they will be given food, but hardly any discussion. He liked to go for a walk alone. अकेले वो घूमने जाना पसंद करते थे, because he can't think about whatever thing he has studied. And it's because of his frankness. You know, he did not bother whether his words hurt somebody or not. Very blunt. And that is the reason it is believed that he created lot many enemies also. But he got along with one person, G.S. Sardesai. You know, G.S. Sardesai, he was Diwan in the Baroda state, but he was also interested in history. And he started writing history. And you know, there are books written by him called Marathi Riyasat. I have one volume, I'll show you that. So, you know, this is the sixth volume of book. This is the second volume. So this is a very famous book, Marathi Riyasat. And he has done a lot of extensive work, even put up with economic hardship. He resigned from his job as Diwan of Baroda state, and the king of Baroda was not ready to let him go, but he resigned finally and stayed in a house that was given to him by his brother and continued to do his work. And it is with G.S. Sardesai that Jadunath Sarkar has developed a very interesting friendship. In fact, the friendship was kind of, it started with the intellectual discourse, because as Jagannath Sarkar was doing research on the medieval Indian history, Mughalon ke upar jab wo research kar rahe the, to unko pata, unko ye, he came to know that there are a number of sources written in Marathi which gives a lot of information about the period. Lekin unko Marathi nahi aati thi, to he got in touch with G.S. Sardesai. और जी एस सरदेसाई जब मराठों के इतिहासों का अध्ययन कर रहे थे, तो उन मराठों के इतिहासों के बारे में बहुत सारी जानकारी जो है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन फारसी साधनों में मिलती है, और सरदेसाई को फारसी नहीं आती थी, तो जो कि जदुना सरकार को आती थी. सो दे हैव लॉट ऑफ करस्पॉन्डेंस एंड देन दे बिकम वेरी गुड फ्रेंड. इवन जदुनाथ सरकार, ही यूज टू कम टू पुणे एंड देन दे यूज टू गो अराउंड द डिफरेंट फोर्ट्स ऑफ द मराठाज, सो दैट जदुनाथ सरकार कैन राइट अ वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी ऑथेंटिक अकाउंट ऑफ द मराठा हिस्ट्री, राइट. And Jadunath Sarkar was very meticulous, very particular. Well, like there is a book written by him, Shivaji and His Times, by Jadunath Sarkar, very famous book. And in that book, you know, there is an episode in the Maratha history, Shivaji and His Times. Also, I'll show you that. So, see, this is a book written by Jadunath Sarkar, a very old book, a number of reprints it has gone through. Now, you know, in that, in this book, which tells about history of Shivaji, there is an episode of Chhatrapati Shivaji. He was not Chhatrapati that time. Shivaji escaping from the prison of Aurangzeb and then traveling from Agra to Mathura. Now, how much time he has taken from Agra to Mathura, Jadunath Sarkar has found out from one source and then he has written in the book. But later on, some new sources were discovered and he found out that, you know, instead of, let us say, for example, instead of 70, he took 72 hours. So he ensured that in the next edition of the book, he's correcting his mistake. So, you know, every time he came across any important source, any important information, he always tried to correct himself. That was meticulous work he has done. And he was very methodical. Like his students say, ki even if there is no electricity, if there is no light in his library, he knew exactly where, which book is kept where, and he can just simply put his hand there and that book he can find out. All right. Sardesai has accompanied him in many travels across Maharashtra, and he says that he is like Herodotus in travel in Maharashtra. If you remember, Herodotus was a Greek historian. We studied about him in the last semester, and he was a person who used to travel to the place about which he has to write history. And Sardesai says that he was Herodotus as well as Thucydides. Thucydides is a person, again, Greek historian, who has given a very thorough treatment to the subject that he was studying. And Jadunath Sarkar has two number of places where Mughal Maratha wars took place. And that is the reason his account has become very lively, very interesting.
He covered a lot of distance on foot, and though he was ex vice chancellor, retired vice chancellor is a very respectable position, but he did not like to take anybody's hospitality. He did not tell anybody that I have retired from such a high position. But along with G.S. Sardesai, he traveled on foot to many places places of importance related to the Maratha history. And about Marathas, he very categorically mentions in his writing that Marathas were the only Hindus who had beaten back the tide of the Muslim conquest. So he also looks at that medieval history as definitely there was a conflict the angle of conflict between the Muslims and Hindus. And probably that is the reason we find that immediately after independence, his work is being generally sidelined. Because after independence, we generally have a trend where people are very cautious to use this kind of religious divide because there was a fear that this may create communal tension. Well, like Shivaji, he writes in his book, Shivaji is the last genius that Hindu race has produced. And that is the reason he was, branded as communal and pro-Hindu, and he was sidelined. The trend after independence was also generally focusing on writing of socio-economic history, and Jadunath Sarkar's writing is mainly of political nature, individualistic. It talks about character like Shivaji, and it was dynastic based, like he also wrote History of Aurangzeb. To understand the Marathi sources, he learned Marathi, and he learned it to such an extent that even though he was Bengali, he could quote Tukarama, that is a Marathi Sant. उनका जो अध्ययन का मेन क्षेत्र जो था, मेन जो उनका इंटरेस्ट था, वो था मुगल पीरियड. एंड मुगल पीरियड का एक कॉम्प्रिहेंसिव, जिस सब सब उसमें जानकारी हो, उसके बारे में उसने लिखने की कोशिश की. संस्कृत, फारसी, पोर्तुगीज, फ्रेंच, मराठी, ये सारी भाषाएं उनको आती थी. एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ हिज राइटिंग ऑफ हिस्ट्री इज दैट ही यूज टू टेक अ टूर टू दोज एरिया अबाउट विच ही हैज टू राइट हिस्ट्री. रांके, मैकुले, गिबन, ये सब लोगों से उनकी इतिहास लेखन प्रभावित था. वेल ओके वेल निभुर जो एक पॉजिटिविस्ट हिस्टोरियन थे जर्मनी के, उसका उनके राइटिंग का भी इनके ऊपर काफी प्रभाव था. एंड ही यू नो अंडर हिज इन्फ्लुएंस देयर वर नंबर ऑफ पीपल हु गॉट ट्रेन्ड एंड दे बिकेम लेटर ऑन अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हिस्टोरियन. लाइक देयर वाज अ पर्सन डॉक्टर आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव, जो मेडिवल इंडिया के ऊपर उनकी अच्छी टेक्स्ट बुक आती है. हरिराम गुप्ता, डॉक्टर कुनांगो, डॉक्टर रघुवीर सिंह, दीज आर द पीपल हु वेर ट्रेन्ड बाय जदुनाथ सरकार. And they received very important suggestion and guidance from Jadunath Sarkar. And his adherence to truth is a very important contribution. He always preferred to speak the truth and took a lot of precaution that his writings are based on the truth. And it's because of this very being very honest and almost blunt, he made a lot of enemies. For example, while writing History of Aurangzeb, he wrote certain things which had antagonized the Muslim. While writing about Chhatrapati Shivaji, he wrote certain things that has antagonized the Marathas. So, anybody who speaks truth without being politically correct, जो बिल्कुल सही बोलता है और थोड़ा कड़े शब्दों में बोलता है, उसके कई एनिमीज हो जाते हैं. इनके साथ में भी वैसे ही हुआ. और लेकिन वो कहते थे बंगाल हिस्ट्री कांग्रेस के सामने उन्होंने स्पीच दिया था कि मुझे जो सही लगता है वो मैं बोलता हूँ. आई डोंट केयर वेदर इट इज प्लीजेंट और नॉट, वो किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, मेरा उद्देश्य है कि सत्य की खोज करना. उनका जो एरिया था, मुख्य एरिया ऑफ स्टडी जो था, मुगल हिस्ट्री और मराठा हिस्ट्री था. उसके अलावा भी उसकी थोड़ा बहुत काम उन्होंने किया है. ही हैज डेफिनेटली डन सर्टेन मोर वर्क, लाइक देयर इज अ बुक ऑन दसमा भी नागा सन्यासी. वेल इफ आई फाइंड इट आई विल शो इट टू यू लेटर. हां यस.
ये उनकी किताब है दशनामी नागा सन्यासी की, और इसमें उन्होंने जो नागा सन्यासी हुआ करते थे उनके बारे में काफी जानकारी लिखी है। ये रिटन अ वेरी एक्सटेंसिव अकाउंट ऑफ इट। वेल, औरंगजेब और लेटर मुगल, लेटर मुगल उनकी तीन खंडों की किताब है, घर में रखी हुई है। उसमें यू नो दोज बुक्स आर कंसिडर्ड एज ए वेरी ऑथेंटिक बुक अबाउट हिज इन्फॉर्मेशन अबाउट औरंगजेब। और औरंगजेब की जो कॉम्प्लेक्स पर्सनैलिटी थी, इट इज बिलीव दैट ही हैज डन लॉट ऑफ जस्टिस इन पोर्ट्रेइंग दोज कॉम्प्लेक्स पर्सनैलिटी, दैट कॉम्प्लेक्स पर्सनैलिटी। किसी कॉम्प्लेक्स पर्सनैलिटी को स्टडी करना ये काफी चैलेंजिंग होता है। और जो केवल क्रोनिकल जो हिस्टोरियन ने लिखा है केवल उसी के ऊपर, कंटेम्प्रेरी हिस्टोरियन जो थे मुगल पीरियड के, उन्होंने जो लिखा है केवल उसी के ऊपर उन्होंने विश्वास नहीं रखा, बल्कि जो अलग अलग फरमान निकाले जाते थे वो ही हैज ट्राइड टू स्टडी। औरंगजेब के लेटर, पेपर, करस्पॉन्डेंस, सनद, डायरीज, रेवेन्यू रिकॉर्ड, ये सारे डॉक्यूमेंट उन्होंने खोज कर उसमें से सत्य निकालने की कोशिश की। एंड डॉक्यूमेंट्स वेयर मोस्टली पर्शियन एंड ही अक्वायर्ड मास्टरी ऑफ पर्शियन लैंग्वेज। एंड व्हाट वेर हिज पब्लिकेशन, इंडिया ऑफ औरंगजेब, दैट केम इन 1901। देन हिस्ट्री ऑफ औरंगजेब इज इन 5 वॉल्यूम्स, वेरी बिग टेक्स्ट, 1912 to 24। देन ही ऑल्सो एडिटेड, अरविन वॉज द ब्रिटिशर्स हु हैज रिटन लेटर मुगल, उसका एडिशन उन्होंने किया था। नदीर शाह इन इंडिया, ये किताब उन्होंने लिखी। द फॉल ऑफ द मुगल एम्पायर, दिस इज इन 4 वॉल्यूम, नॉट इन 3, 4 वॉल्यूम्स में ये है। शिवाजी एंड हिस टाइम जो मैंने आपको बताया, अपार्ट फ्रॉम दैट ही हैज रिटन नंबर ऑफ एसेज एंड स्मॉल वर्क, एनेक्डोट्स ऑफ औरंगजेब, स्टडीज इन मुगल इंडिया एंड स्टडीज इन औरंगजेब रिजर्ट, द बंगाल नवाब, द हिस्ट्री ऑफ बंगाल, न्यू हिस्ट्री ऑफ इंडियन पीपल। देन आईने अकबरी जो अबुल फजल ने लिखी थी उसको उन्होंने एडिट किया। चैतन्य जो मध्यकाल के भक्ति संत थे बंगाल के, उनके लाइफ एंड टीचिंग के बारे में उन्होंने लिखा। हिस्ट्री ऑफ दशनामी नागा सन्यासी मैंने आपको अभी बताया, इंडिया थ्रू द एजेस, इकोनॉमिक्स ऑफ ब्रिटिश इंडिया, मिलिट्री हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ये सारी उनकी किताबें थी। ही स्टाइल इज वेरी इजी, नेचुरल एंड अपीलिंग, एंड ही मेड हिस्ट्री इज वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी रीडेबल एंड वेरी फैसिनेटिंग। उसका उनका जो नॉलेज होता था काफी सॉलिड फैक्ट्स के ऊपर डिपेंड होता था। एंड वेल ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट जदुनाथ सरकार्स लाइफ। ही वॉज फ्रॉम बंगाल, यू रिमेंबर दैट। हिज मेन रिसर्च एरिया वॉज मेडिवल इंडिया। ही रोट हिस्ट्री ऑफ औरंगजेब इन 5 वॉल्यूम, शिवाजी एंड हिज टाइम्स, एंड इट्स बिकॉज ऑफ हिज वेरी शार्प ब्लंटनेस दैट ही क्रिएटेड लॉट ऑफ एनिमीज। सो इट इज हियर दैट अवर इंफॉर्मेशन अबाउट जदुनाथ सरकार एंड्स। नेक्स्ट जो है आरसी दत्त का, वो भी मैं अभी शुरू करता हूँ। ये दोनों दोनों भी टॉपिक है, थोड़ी छोटी है। रमेश चंद्र दत्त, इनका जो पीरियड था 1848 to 1909, ये सिविल सर्वेंट थे, आईएएस आईसीएस इंडियन सिविल सर्विस बोला जाता था उस समय, वो क्लियर कर चुके थे। ही वाज पॉलिटिशियन, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक थिंकर। एंड 1848 में इनका जन्म हुआ था इन कोलकाता, दत्त फैमिली, ईश्वर चंद्र दत्त एंड थकामनी। एंड इन 1864 ही पास द एंट्रेंस एग्जामिनेशन। देन प्रेसिडेंसी कॉलेज में उन्होंने अपनी पढ़ाई की। देन 1868 में अलॉन्ग विथ सुरेंद्रनाथ बैनर्जी एंड बिहारी लाल गुप्ता ही वेंट टू लंडन फॉर प्रिपेयरिंग फॉर आईसीएस एग्जामिनेशन। एंड नेक्स्ट ईयर ही पास आईसीएस एग्जामिनेशन। इन 1871 ही स्टार्टेड हिज एडमिनिस्ट्रेटिव करियर, उन्होंने अपना करियर शुरू किया जब वो अलीपुर के असिस्टेंट मैजिस्ट्रेट बने। बाद में नदिया में उन्होंने सर्विस की, बाद में अलग अलग जगह पर डिस्ट्रिक्ट, बांकुड़ा के डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट, बालासोर, बर्दवान, देन डिविजनल कमिश्नर वो बने। डिविजनल कमिश्नर एक हाईएस्ट पोजीशन हुआ करती थी जिस तक कोई इंडियन उस समय उनके पहले कोई पहुंचा नहीं था। इट यूज टू बी हेल्ड बाय द ब्रिटिशर्स। एंड वो काफी कम एज में, एट द एज ऑफ 49 ही बिकेम डिविजनल कमिश्नर, लेकिन बाद में उन्होंने वॉलंटरली रिटायरमेंट ले ली।
और वो अपने भाई को लिखते हैं कि ये जो इंडियन सिविल सर्विसेज है या इसमें बहुत डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, यूरोपियन पीपल आर ट्रीटेड मोर फेवरेबली देन द इंडियन पीपल एंड आई डोंट वांट टू सर्व हियर एंड आई विल बेटर रिजाइन सो दैट आई कैन यू नो पुट माय पावर एंड एबिलिटीज फॉर सम बेटर यूज. एंड व्हाट इज दैट बेटर यूज इज राइटिंग एंड गोइंग इनटू द पॉलिटिक्स एंड दैट इज व्हाट ही हैज डन. सो लेट अस टॉक अबाउट हिज राइटिंग. यू नो एज अ आईसीएस ऑफिसर उनको काफी काम होता था, काफी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती थी, लेकिन उसके बाद में भी उन्होंने लिखने के लिए समय वो जरूर निकालते थे. एज ही कॉल्ड लिटरेचर एज हिज फर्स्ट लव एंड द फर्स्ट बुक दैट वॉज पेंट बाई हिम वॉज 3 years इन यूरोप एंड इट वॉज पब्लिश इन 1872. उनका जो यूरोप का एक्सपीरियंस था उन्होंने लिखा 1875 में बंगाल पीजेंटरी वो किताब उन्होंने लिखी. उसमें जो रायत हुआ करती थी, नॉर्मल जो कॉमन पीजेंट्स हुआ करते थे उनके बारे में लिखा. देन 2 साल के बाद में ही पब्लिश हिस्ट्री ऑफ बंगाली लिटरेचर. देन बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जो उस समय बंगाल में नॉवेल लिखा करते थे, वो उनसे उनकी मुलाकात होगी एंड ही वाज क्वाइट इंस्पायर्ड बाय बंकिम चंद्र चटर्जी एंड देन ही स्टार्टेड राइटिंग नॉवेल जैसे कि बंग विजेता. बंगाल का जो कॉन्क्विस्ट किया था अकबर ने उसके बारे में उन्होंने लिखा. माधवी कंगन ये उनका दूसरा नॉवेल है, ब्रासलेट ऑफ फ्लावर. देन राजपूत जीवन संध्या, राजपूतों का जो मुगलों के खिलाफ संघर्ष था, सुल्तानों के खिलाफ और मुगलों के खिलाफ, उसके बारे में उन्होंने लिखा. देन महाराष्ट्र प्रभात, महाराष्ट्र में जो एक मूवमेंट चली थी मध्यकाल में और जिन्होंने अंडर द लीडरशिप ऑफ शिवाजी दे मैनेज टू एस्टेब्लिश अ किंगडम विच लेटर ऑन टर्न इनटू एन एम्पायर दैट ही रोट इन इन हिज नॉवेल एंड ऑल दिस नॉवेल्स वर पब्लिश्ड इन 1879. उस फिर उसके बाद में उन्होंने समाज और संसार ये दो नॉवेल लिखे. एंड समाज ही टॉक इट टॉक्स अबाउट विडोज रीमैरिज. उस समय विडोज की दोबारा शादी नहीं होती थी और संसार इंटरकास्ट मैरिज के बारे में बताता है. तो यू नो ही वाज क्वाइट अहेड ऑफ हिज टाइम, क्वाइट लिबरल. देन ही ट्रांसलेटेड ऋग्वेद इन बंगाली, रामायण महाभारत ही ट्रांसलेटेड इन द इंग्लिश वर्स एंड इन 1894 लेज ऑफ एंशिएंट इंडिया, वो इंग्लिश वर्स थी एंशिएंट इंडिया के बारे में, वो भी उन्होंने पब्लिश की थी. देन हिस्ट्री ऑफ सिविलाइजेशन इन एंशिएंट इंडिया ये भी उन्होंने लिखा. फिर लेटर ऑन ही टर्न टूवर्ड इकोनॉमिक हिस्ट्री. देन इंग्लैंड एंड इंडिया ये किताब उन्होंने लिखी 1897, फैमिन्स इंडिया 1900 में लिखी. और इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया ये उनका सबसे बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है, दो खंडों की किताब है. दिस बुक कम्स इन टू वॉल्यूम एंड इट टचेस अपॉन द सेवरल फीचर्स ऑफ द ब्रिटिश रूल इन इंडिया वेयर ही यू नो इकोनॉमिक हिस्ट्री एंड वॉट इज द समरी ऑफ इकोनॉमिक हिस्ट्री, वॉट डज इट डील विद. द मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक ऑफ आरसीदत्त इज दैट वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ इकोनॉमिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ब्रिटिश इंडिया, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन ऑफ इंडिया. ब्रिटिशों के आने के बाद में जो ये आमतौर पर हम लोगों को पता होता है कि मशीन से बना हुआ सामान आता था, मशीन से मिल के कपड़े आते थे एंड इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स कुड नॉट कॉम्पीट अगेंस्ट दैट मशीन मेड गुड्स एंड बिकॉज ऑफ दैट अनफेयर कॉम्पिटिशन इंडियन इंडस्ट्रीज वेयर डिस्ट्रॉयड. निग्लेक्ट ऑफ इंडस्ट्रियल एंड एग्रीकल्चर डेवलपमेंट इन इंडिया, हाई रेट ऑफ रिवेन्यू, रिवेन्यू जो टैक्स था बहुत ज्यादा था एंड देर वॉज इम्प्रोवाइजेशन ऑफ पीजेंटरी. जो किसान थे वो गरीब होते चले गए, फैमीन आने लगे, द ड्रेन ऑफ रिसोर्सेस, होम चार्जेस. जो ब्रिटिशों के होम चार्जेस क्या होते हैं, यहाँ पर इंडिया के ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए वहां पर सेक्रेटरी एंड हिज काउंसिल का एक ऑफिस बनाया गया था इंग्लैंड में और उसका जो खर्चा होता था वो इंडियन रिवेन्यू से दिया जाता था. वैसे यहाँ से जो लोग रिटायर होके जाते थे उनकी उनकी पेंशन भी इंडिया के रिवेन्यू से दिया जाता था एंड ऑल दैट इज कंसिडर एज होम चार्जेस. फाइनेंसिंग ऑफ वॉर, ब्रिटिशों ने इंडिया के बाहर जाकर भी बर्मा में अफगानिस्तान में लड़ाइयाँ लड़ी, उसके कारण भी जो आर्थिक परिस्थिति जो थी भारत की वो काफी खराब होती चली गई एंड यू नो काफी डिटेल में उन्होंने लिखा इसको. ड्रेन ऑफ वेल्थ थियरी को उन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन किया. ड्रेन ऑफ वेल्थ थियरी उस समय दादा भाई नौरोजी ने भी एक्सप्लेन की थी. दत्त ने ऑफ कोर्स उसको और आगे बढ़ाया एंड अपार्ट फ्रॉम दिस राइटिंग ही वाज पॉलिटिकली एक्टिव आल्सो. इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो 1899 में एनुअल कॉन्फ्रेंस हुआ था लखनऊ में उसके वो प्रेसिडेंट थे.
लेकिन ब्रिटिशों की आर्थिक नीति की आलोचना जरूर करते थे, लेकिन बाकी मॉडरेट जो थे कांग्रेस में, जैसे कि गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बैनर्जी वगैरह, जस्टिस रानडे, इनकी जो विचारधारा थी मवाल, जिसको हम लोग कहते हैं ना नरमपंथी, मॉडरेट, कि ब्रिटिशों का रूल जो है दैट इज गुड फॉर द इंडियन पीपल, ये इसमें उनका भी विश्वास जरूर हुआ करता था। इकोनॉमिक पॉलिसीज को जरूर उन्होंने क्रिटिसाइज किया। एंड ब्रिटिश जैसे जैसे जितने ज्यादा भारत के लोग ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में शामिल किए करते जाएंगे, वैसे ही भारत की कंडीशन सुधरती जाएगी। दैट इज व्हाट ही बिलीव दैट, एंड ही कुड नॉट विजुअलाइज अबाउट द कंप्लीट इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया, भारत पूर्ण रूप से स्वतंत्र होगा, ये ऐसा ऐसा उन्होंने कभी किया नहीं। तो एक तरीके से हम लोग देखते हैं कि ही वॉज मॉडरेट इन हिज पॉलिटिकल व्यू बट एक्सट्रीमिस्ट इन हिज इकोनॉमिक व्यू। ऑल राइट, इकोनॉमिक हिस्ट्री उन्होंने पब्लिश की बाद में ही, केम बैक टू इंडिया एंड बिकेम रेवेन्यू मिनिस्टर ऑफ बड़ौदा। ड्यूरिंग हिज लाइफ टाइम ही विजिटेड सेवरल टाइम्स टू इंग्लैंड, एंड बाद में ही लेफ्ट द सर्विस इन बड़ौदा, एंड लेटर ऑन ही वॉज रीअपॉइंटेड अगेन एज दीवान, बट देन लेटर ऑन इमिजिएटली इन 1909 ही डाइज। सो आरसी दत्त की जो किताबें हैं वो आपको ध्यान रखना है, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ये उनके बहुत सबसे महत्वपूर्ण किताब है, विच टॉक्स अबाउट द एक्सप्लोटेशन ऑफ इंडिया बाय द ब्रिटिश। एंड देन अपार्ट फ्रॉम दैट ही रोट नंबर ऑफ बुक्स लाइक यू नो इंग्लैंड एंड इंडिया, फैमिन इंडिया, सो एन एंड सो फोर्थ। सो हियर वी एंड अबाउट इंफॉर्मेशन अबाउट आरसी दत्त। आप जरूर ऑथर के नाम और उनके किताबों के नाम इसको आप याद रखिए, बिकॉज एमसीक्यू में आमतौर पर जनरली वी आस्क दैट काइंड ऑफ क्वेश्चंस। ऑलराइट, सो